नमस्कार दोस्तों, एक बार आपका फिर से स्वागत है अपने चैनल पे। जी हाँ दोस्तों, फटाफट जान लेते हैं आज के मौसम का ताजा हाल। झारखंड में कब तक बदला रहेगा मौसम? आज यहाँ बारिश के हैं आसार, येलो अलर्ट भी जारी हुआ है। जी हाँ दोस्तों, हम आपको देंगे पूरी जानकारी। आप हमारे चैनल पर अगर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, पास आए बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें। आप हमारी वीडियो किस राज्य के ज़िले से देख रहे हैं कमेंट करें, वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, वीडियो को पूरा देखें बिना स्किप किए। झारखंड के दक्षिण मध्य एवं उत्तर पूर्वी भागों में आज मंगलवार को कहीं कहीं मेघ गर्जन के साथ वज्रपात की आशंका है। इसे लेकर मौसम केंद्र ने येलो अलर्ट जारी किया है। जी हाँ दोस्तों, झारखंड के पूर्वी सिंहभूम, सिमडेगा, पश्चिम सिंहभूम, बोकारो, धनबाद एवं जामताड़ा जिले के कुछ भागों में कुछ ही देर में मौसम का मिजाज बदलेगा और बारिश होगी। मेघ गर्जन के साथ वज्रपात की भी आशंका है। इसके साथ ही तेज हवाएं भी चलेंगी। राज्य के दक्षिणी एवं उत्तर पूर्वी भागों में कहीं कहीं मेघ गर्जन के साथ भारी बारिश होने की आशंका है। इसे लेकर मौसम केंद्र ने येलो अलर्ट जारी किया है और मौसम खराब रहने पर सुरक्षित स्थानों पर रहने की अपील की है। 16 मई तक राज्यों में बारिश की संभावना है। मौसम विभाग का येलो अलर्ट जारी। मौसम वैज्ञानिक के पूर्वानुमान के अनुसार 16 मई तक झारखंड के विभिन्न इलाकों में बारिश की संभावना है। राज्य के उत्तर पूर्वी, दक्षिण तथा मध्य भागों में बारिश का पूर्वानुमान किया गया है। इसे लेकर मौसम विभाग ने चेतावनी जारी की है। येलो अलर्ट जारी कर मौसम केंद्र ने बारिश के दौरान सुरक्षित स्थानों पर रहने की अपील की है। चल रही हैं तेज हवाएं। झारखंड में चक्रवर्ती तूफान आसानी का बहुत असर नहीं पड़ेगा। 11 से 13 मई तक झारखंड के कुछ इलाकों में आंशिक का असर रहेगा। तूफान के कारण पश्चिम बंगाल से सटे झारखंड के कई इलाकों में बादल और भारी बारिश होने की संभावना है। मौसम केंद्र के प्रभारी अभिषेक आनंद ने कहा कि इस दौरान कहीं कहीं हवा की गति 30 से 40 किलोमीटर प्रति घंटा हो सकती है। गर्मी से राहत। झारखंड के लोगों को गर्मी से राहत मिली है। दिन में तापमान चढ़ने के बाद हवा गति सामान्य से तेज हो रही है। इस कारण राज्य के अधिकतर जिलों का अधिकतम तापमान 40 डिग्री सेल्सियस से नीचे चल रहा है। सोमवार को राजधानी रांची का अधिकतम तापमान 36.2 डिग्री सेल्सियस रहा। जमशेदपुर का 35.3 डिग्री और डंटेलगंज का 41 डिग्री सेल्सियस रहा है। जी हाँ दोस्तों, आप हमारे चैनल पर अगर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें।